हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों मैंने आज अपना एक न्यू चैनल स्टार्ट किया है यूट्यूब पे जिसका नाम है टेक बाइसेप्स। और इस चैनल में मैं आपको टेक रिलेटेड और फिटनेस रिलेटेड वीडियोस डेली बेसिस पे अपलोड करूँगा। तो जैसे कि आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड डोज और अपनी फिटनेस से रिलेटेड भी जानकारी मिलती रहे। तो आज का ये वीडियो होगा एक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो ये एक अनबॉक्सिंग है अभी जो लेटेस्ट वन प्लस के वायरलेस बुलेट्स ईयरफोन्स आए हैं रेड एडिशन में, जो कि लिमिटेड एडिशन है, अभी न्यूली लॉन्च हुआ है। तो चलिए देखते हैं इस बॉक्स के अंदर में क्या क्या मिलता है और ये ईयरफोन्स कैसे हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये है हमारे वन प्लस बुलेट्स वायरलेस। और जैसा कि आप देख सकते हैं इनकी स्पेसिफिकेशन बहुत ही नॉर्मल है और ये रेड कलर है जो कि अभी न्यूली लॉन्च हुआ है वन प्लस 60 के साथ में। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी प्राइसिंग है 3,990 रुपये विथ ऑल टैक्सेस। और ये अभी जस्ट इंपोर्ट हुआ है 2018 अक्टूबर में। तो एकदम न्यू पीस है और ये भी बहुत ही मुश्किल से अवेलेबल है वन प्लस की साइट पे। तो जैसा कि हम देखते हैं पैकेजिंग में सबसे पहले हमें मिलता है वन प्लस का एक बहुत ही सुंदर पाउच, जिस पे देख सकते हैं आप कि वन प्लस की ब्रांडिंग भी है। तो ये एक मैग्नेटिक पाउच है, आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर हमें मिलती है एक टाइप सी केबल जो आप जिससे अपना वन प्लस का वायरलेस ब्लूटूथ ईयरफोन आप ये इजीली चार्ज कर सकते हैं। उसके साथ हमें मिलते हैं कुछ ईयर टिप्स और हुक। तो अब इन्हें रखते हैं साइड में और देखते हैं हमारे ईयरफोन्स। सो एक्चुअली मैंने इसको पहले ही ओपन कर लिया था, पर मैंने इसलिए हो सकता है कि आपको थोड़ा अलग पैकिंग मिले, पर ऑलमोस्ट ऐसी ही पैकिंग मिलेगी। तो आप जैसे देख सकते हैं फील योर म्यूज़िक। और इस डब्बे के अंदर है हमारे वन प्लस के वायरलेस ईयरफोन्स। पहले मैं निकाल देता हूँ एक। और इनके साथ में मिलते हैं कुछ पेपर वर्क और जो कि नॉर्मल वन प्लस की तरफ से है, आप इसको पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो। और यहाँ पर लिखा हुआ है बुलेट वायरलेस। ये भी शायद कुछ यूज़र मैनुअल टाइप ही है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। तो अब इन्हें रखते हैं साइड में। तो ये है हमारे वन प्लस के एकदम लेटेस्ट बुलेट्स वायरलेस ईयरफोन्स। मैंने ये रेड एडिशन ख़रीदा है इसका और अभी रिसेंटली ख़रीदा है, ये मुझे सेल में मिला था। तो देख सकते हैं आप इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत ही अच्छी है। और ये जो पूरा मटेरियल है ये फुल अच्छे मटेरियल का बना हुआ है, काफ़ी सही फील होता है। और ये देख सकते हैं आप टाइप सी का यहाँ पर इसका केबल दे रखा है, यहाँ आप इजीली इसको चार्ज कर सकते हैं। इसकी स्पेसिफिकेशन गाइस सबसे बेस्ट है कि ये आपको ओनली 10 मिनट्स चार्ज करने पे अप टू 5 आवर्स का बैकअप देगा, जो कि बहुत ही अच्छा है अगर आप वायरलेस ईयरफोन्स को बार बार चार्ज करने से दुखी है। और इसको फुल चार्जिंग में ऑलमोस्ट 35 to 40 मिनट्स लगते हैं, जैसा कि मैंने इसको टेस्ट किया था। फिर भी स्टिल मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा है। और जैसे कि आप देख सकते हैं फुल्ली वायरलेस बुलेट्स है। आपको इनको मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए सिंपली अलग करना है, इतने में आपकी यहाँ पे LED लाइट ब्लिंक करेगी। ये इन्होंने LED दे रखी है, जैसे कि आप देख रहे हैं वाइट हो गई। तो आप इसको पेयर कर सकते हैं, इसको जैसे ही आप टच करेंगे ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। और इसमें गाइस ऑटो पॉज एंड रिज्यूम का भी ऑप्शन है, पर उसके लिए आपको वन प्लस का ही डिवाइस चाहिए। जैसे कि मेरे पास वन प्लस 5T है, तो जैसे ही मैं इसको रिमूव करूँगा ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा और जैसे मैं टच करूँगा ऑटोमेटिकली गाना मेरा पॉज हो जाएगा। तो इस फीचर के लिए आपको वन प्लस 5T और उसके आगे की वेरिएंट चाहिए। और तो ये था मेरा क्विक अनबॉक्सिंग वन प्लस 5T का। और अगर आपके पास वन प्लस का डिवाइस है तो मैं कहूँगा डेफिनेटली आपको ये ट्राई करना चाहिए, क्योंकि इसके एप्टेक्स ड्राइवर्स है जो कि बहुत ही अच्छा साउंड प्रोड्यूस करते हैं। अगर आप बेस के लवर हैं तो हो सकता है कि आप थोड़े बहुत डिसअपॉइंट हो जाएं, पर अगर आपको प्योर साउंड पसंद है तो ये आपके लिए एक अच्छी डील हो सकती है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट